अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। आज मैं आपको एचपी लैपटॉप के अंदर एसएसडी ड्राइव कैसे फिक्स करते हैं इसका तरीका बताऊंगा। ये हमारे पास एक एचपी का 245 G7 लैपटॉप है। अब हम इसके बैक कवर को खोलेंगे ताकि जो नई हार्ड ड्राइव है उसको फिक्स किया जा सके। एसएसडी हार्ड ड्राइव कंपैरेटिवली जो आम हार्ड डिस्क होती है उससे ज़्यादा फास्ट होती है। ये देखें, हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसका बैक कवर जो है वो ओपन कर रहे हैं। वीडियो को देखने के साथ साथ आप मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर भी कर दें ताकि आपको नई अपडेट्स मिल सके। ये देखें, हमने इसका जो बैक कवर है वो रिमूव कर लिया है और अब इसके अंदर जो हार्ड ड्राइव है एचडीडी वो हम निकाल लेंगे और उसकी जगह हम नई एसएसडी हार्ड ड्राइव जो है वो इंस्टॉल करेंगे। ये देखें, इस तरह हमने इसको फिक्स कर लेना है। ये एसएसडी हमने फिक्स कर ली है। अब हम इसके कवर को क्लोज कर देंगे। ये इस तरह हमने इस कवर को क्लोज कर देना है। अब स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम इसके जो स्क्रू हैं वो लगा रहे हैं। ये देखें, ये अब हम इसका सेटअप खोलेंगे और इसके अंदर हम व्यू करेंगे कि हार्ड ड्राइव शो हो रही है। ये देखें, इसके अंदर ये हार्ड ड्राइव जो है वो शो हो गई है। If you like my video, like it and subscribe my channel. Thank you.